एक जंगल में एक पेड़ पर कबूतर और तोता साथ रहते थे। कबूतर शांत स्वभाव का था, जबकि तोता बहुत चंचल और बोलने वाला था। एक दिन जंगल में शिकारियों का जाल बिछा हुआ था। कबूतर ने उसे देखकर तोते को सावधान किया, लेकिन तोता अपनी मस्ती में उड़ता गया और जाल में फंस गया। कबूतर ने तुरंत मदद के लिए अन्य पक्षियों को बुलाया। सबने मिलकर जाल काटा और तोते को छुड़ाया। तोता बहुत शर्मिंदा हुआ और कबूतर का धन्यवाद किया। उस दिन के बाद तोता भी सतर्क रहने लगा और दोनों अच्छे मित्र बनकर शांतिपूर्वक रहने लगे।